वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ومن الناس لوگوں میں سے بعض لوگ من يعجبك قوله جن کی بات آپ کو بھلی لگتی ہے دنیاوی زندگی کے متعلق ويشهد الله اور وہ اللہ تعالیٰ کو گواہ بناتے ہیں على ما اس پر في قلبی جو ان کے دلوں میں ہے وهو رد الخصام حالانکہ وہ بہت زیادہ جھگڑالو قسم کے لوگ۔ اس آیت کریمہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بعض منافقین کا ذکر کیا گیا۔ پیچھے آپ نے دو گروہ پڑھے تھے، ایک گروہ جو طالب دنیا تھا، دوسرا جو طالب دنیا اور آخرہ دونوں کو مانگنے والا۔ اور اب یہاں جو گروہ ہے یہ منافقین کے متعلق ہے۔ بعض منافقین دنیا کے معاملے میں جب بات کرتے تھے تو انتہائی معلومات ان کے پاس ہوتی تھی، آخرت کے متعلق ان کی کوئی لگاؤ، کوئی تعلق، کوئی سوچ ہوتی نہیں تھی۔ دوسری ان کی جو صفت ہے وہ یہ ہے کہ جو دل میں ہے نا ان کے، اس پر اللہ کو گواہ بناتے ہیں، یعنی اپنی قسموں سے یہ باور کروانے کی کوشش کرواتے ہیں کہ ہم سچے ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، حالانکہ وہ منافق تھے، قسمیں اٹھا اٹھا کر۔ اور تیسری ان کی بری عادت جھگڑا کرنا، سخت جھگڑا لو۔ اللہ رب العزت کو وہ بندہ بالکل پسند نہیں جو بہت زیادہ جھگڑا کرنے والا ہو، مرد ہو یا عورت ہو۔ یہ تین ہوگی۔ چوتھی وَإِذَا تَوَلَّى، جب اس کے دو معنی ہے، ایک معنی یہ ہے کہ وہ ایسے لوگ جب حاکم بن جاتے ہیں، جب حکمران بن جاتے ہیں، صحاف لڑ تو زمین میں کوشش کرتے ہیں جیو سے دفیہ تاکہ اس میں فساد مچائے اور کھیتی اور نسل کو تباہ و برباد کر لیں۔ اگر اس کا معنی آپ نے تولا کا معنی کرنا ہے حاکم رہنا، اور اگر آپ نے معنی کرنا ہے اعراض کرنا، پھر بھی صحیح ہے۔ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو، فسادیوں کو بالکل پسند نہیں کرتا۔ یہ چوتھا وصف ہو گیا، چوتھی بری عادت۔ پانچویں، جب ان سے کہا جائے کہ اللہ سے ڈرو، اخذت العزت بالاثم، تو ان کو ان کی عزت گناہ کے بس پکڑ لیتی ہے، یعنی اس وقت یہ بڑے باعزت بن جاتے ہیں جب ان کو کہا جاتا ہے کہ اللہ سے ڈرو اور یہ فساد نہ مچاؤ، تو یہ ان کی عزت نفس اور ان کی جو خواہشات ہیں اور ان کا جو دھوکہ ہے، ایسے لوگوں کو جہنم کافی ہے اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ نہاد کا معنی ٹھکانا، یعنی جب ان کا پول کھل جاتا ہے تو پھر یہ بڑے باعزت بن کھڑے ہوتے ہیں، بڑے، اور ان کی عزت جو ہے وہ بڑی ان کے آڑے آ جاتی ہے، گناہ پر گناہ کرتے ہیں اور اوپر سے جو ہے وہ باعزت بھی بن جاتے ہیں، چوری کر کے اوپر سے پارسا بھی بن جاتے ہیں۔ یہاں تک تو منافقین کی بات ہے۔ آگے اہل ایمان کا ذکر ہو رہا ہے۔ لوگوں میں سے بعض وہ ہیں جو اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں، یشری جو بیچ دیتے ہیں اللہ کی محبت کو پانے کے لیے، اللہ کی خوشنودی کی تلاش کے لیے۔ واللہ رؤوف بالعباد، اللہ رب العزت بے حد شفقت کرنے والا ہے ان بندوں پر۔ کن بندوں پر؟ جو اپنے آپ کو اللہ کی خوشنودی کے لیے بھیج دیتے ہیں۔ سورۃ التوبہ میں ہے، ان اللہ اشترا من المؤمنین، بے شک اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے تجارت کر لی ہے، بأن لهم الجنة، کہ اللہ ان کو جنت دیں گے اور وہ اللہ کے راستے میں اپنی جانوں کو لٹائیں گے۔
अल्लाह के रास्ते में कताल करेंगे। वला तत्तबिउ खुतुवात, अच्छा उसके बाद है अल्लाह ताला ऐसे लोगों पर बेहद शफ़क़त करने वाला जो अपने आप को अल्लाह के लिए बेच देते हैं। और यकीनन सहाबा कराम ने अपने आप को, अपने वक़्त को, हर चीज़ को अल्लाह के लिए वक्फ कर दिए। ईमान वालों, इस्लाम में पूरे को दाखिल हो जाओ और शैतान के पीछे ना चलो, बेशक वो तुम्हारा खुला खुलम खुला दुश्मन। लोग जो है वो चोरी भी कर लेते हैं, नमाज भी पढ़ लेते हैं। लोग फ्रॉड भी कर लेते हैं, नमाज भी पढ़ लेते हैं। लोग जो हैं उनके अकीदे में शिरक की गलाजत है, नमाज भी पढ़ लेते हैं। बाज लोग उनका अकीदा सही होता है लेकिन उनके मामलात सही नहीं होते। बाज लोगों के मामलात अच्छे होते हैं, अकीदा ख़राब होता है। तो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल होने का माना ये है कि अल्लाह के हक भी अदा करने, तो अल्लाह के हक भी अदा करने और बंदों के हक भी अदा करने हैं। अल्लाह को भी राजी करने हैं, अल्लाह के बंदों के हकूक भी अदा करने हैं। अपने हर पल हर लम्हे को अल्लाह के अहकाम के मुताबिक गुजारने। लोग कहते हैं कि वैसे तो लोग बेरस्मी यानी मजहबी होते हैं लेकिन जब मामलात होते हैं तो कहते हैं कोई बात नहीं, खुशी का मौका है, हम अल्लाह की नाफरमानी कर लेते हैं। तो ये अल्लाह की बगावत होती है। और कहते हैं कि बाद में तौबा कर लेंगे, तो ये शैतान का बहुत बड़ा वसवसा है। उनको किसने कह दिया कि शैतान अल्लाह ताला उनको मौका देगा? फिर अगर तुम फिसल गए मिन बाद मा जाअतकुमुल बय्यिनात, दलाइल के आ जाने के बाद, तो जान लो बेशक अल्लाह खूब वाले हिकमत वाले। तो दलाइल आने के बाद फिर तो बात को मानना चाहिए, ठीक है, लेकिन अगर कोई दलाइल के बाद भी शैतान के रास्ते पे चला जाता है तो फिर ऐसे इंसान पर अल्लाह की हुज्जत पूरी हो जाती है, उसका कोई बहाना नहीं रहता। अल यम जरूर ना, ये नहीं इंतज़ार कर रहे मगर इस बात का कि अल्लाह ताला आए बादलों के एक बड़े साहिबान में, रिश्ते भी आए और मामला फैसला हो जाए, क़यामत आ जाए। वही लम्बा चल जाए और अल्लाह की तरफ की तमाम कामों को लुटाया जाए। मुशरिकीन मक्का और कुफार, ये इनका ये अंदाज था कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम से ये दवा दलाइल का मुतालबा करते थे, मौजज़ात का। तो बात समझते नहीं थे, जिद पे अटे हुए थे। तो अल्लाह ताला ने इनको बारह दफ़ा बहुत मिसालों से समझाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अच्छे तरीके से समझाया, लेकिन इनका एक ही इनकी रट थी कि बस हमारे सामने आसमान जो है वो गिर जाना चाहिए, पहाड़ सोने का बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये क्या चाहते हैं? ये चाहते हैं कि फौरन फैसला हो जाए, इनके सामने आनंद फानंद। सल बनी इसराइल, बनी इसराइल से पूछ लो, अहले किताब तुम्हारे साथ रहते हैं, इनसे पूछ लो, कम आते ही नाम, कितनी आते हैं हमने, कितनी हमने निशानियाँ इनको अता की वाजे। कौम समूद की ऊँचनी, फिरौन की कौम को अल्लाह ताला ने नौ के करीब निशानियाँ, ठीक है, मूसा अलैहिस्सलाम का हाथ चमकना, समंदर का 12 चश्मों को फाड़ना, ठीक है, इसी तरह जो तो है, इसके अलावा चीन ईसा का कोड़ीजदा को अल्लाह के हुक्म से सही कर देना। तो ये सारी निशानियाँ पहली कौमों के पास आई थी, उसके बाद फिर मानना फर्ज हो जाता है, फिर अगर कोई ना माने तो फिर अजाब होती है। तो इनसे पूछ लो, ये सारे इनके वाकयात
इनकी जगह तुम्हारे घर में, तो इनका फिर क्या अंजाम हुआ, ये किधर गए? तो ये भी इस तरह के मुताबे करते थे कि ये चीज ला और ये ला, नियामत अल्लाह की नियमत को तब्दील कर देते हैं उसके आने के बाद। तो बेशक अल्लाह है सख्त पकड़ वाले। फिर जब अल्लाह का हुक्म से मौजज़े का इजहार हो जाता है मुताबे, ठीक है, तो फिर उसके बाद अल्लाह ताला जो मानता नहीं उसको ऐसे नहीं छोड़ते, फिर अल्लाह की पकड़ फिर अजाब है। काफरों के लिए मुजीन कर दी गई दुनिया की जिंदगी और वो मजाक उड़ाते हैं, पहले ईमान का वह करूँ और मजाक उड़ाते हैं उन लोगों का गिरना। हालांकि जो अपने रब से डर गए वो क्यामत के दिन मकाम वर्तुल में इनसे ऊपर होंगे, जन्नत के बुलंद महलों में होंगे, बाला खानों में होंगे। अल्लाह ताला जिसको चाहे बगैर हिसाब के रिजक अता करते हैं। तो ये इसकी तफसीर वाज़े, तो मुश्किल चीज तो नहीं इसमें। कान अन्नासु उम्मतन वाहिदा, सब लोग एक ही उम्मत थे, शुरू में सब लोग एक दम करते, सब तौहीद करते, जो लोगों का आवाज हुआ है वो शिर्क पे नहीं हुआ, बुतपरस्ती के नहीं हुआ, जो आवाज हुआ है वो किस पे हुआ, तौहीद पर हुआ, किस पर हुआ, आदम अलैहिस्सलाम से आवाज हुए, लोग अल्लाह की तौहीद पर कायम थे। आदम अलैहिस्सलाम के आखिरी दौर में शैतान ने शिरक शुरू करवा दिया, तो अल्लाह ताला ने फिर अंबिया को भेजा, मुबशिरीन वो कुछ खबरियां देने वाले भी थे, मुनज़िरीन और डराने वाले भी थे, अल्लाह की जन्नत की बशारत देने वाले और अल्लाह के गुस्से से भगाने वाले। मुबशिर और नज़ीर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्से करते हैं, इसका मतलब ये है कि सिर्फ रहमत ही नहीं है, रहमत के साथ गुस्सा और अज़ाब और डराना भी है। बाज़ लोग सिर्फ रहमत को ले लेते हैं, वो अज़ाब को छोड़ देते हैं, कहते नहीं जी अज़ाब की बात ना करेंगे, मीठी मीठी बातें करें आप। और नकारन मुबशिर और नज़ीर दोनों को सब दिया के निकलती हैं, तो अनजल माहु अल-किताब, और अल्लाह ने उनके साथ किताब को उतारा, बिल्हक़ हक़ के साथ, लियहकुम बैनन्नास, ताकि नबी फैसला करें लोगों के दरमियान उस चीज में जिसमें उन्होंने इख्तलाफ किया, अल्लाह की इबादत के मुतालिक, अल्लाह की तौहीद के मुतालिक उन्होंने इख्तलाफ किया, तो अल्लाह ने किताबों को हक के साथ उतारा और किताब खोल कर बयान की, ताकि हर गिरोह जिसका जो नजरिया वो किताब से उसको पेश करें। वमा अख्तलफ फीह, और इन्होंने इसमें इख्तलाफ नहीं किया, मगर किन्होंने, इल्लल्लज़ीन उतू, जिनको दी गई किताब, मिन बाद मा जाअतहुमुल बय्यिनात, दलाइल वाज़े दलाइल आ जाने के बाद जिनको किताब इनायत की गई उन्होंने इख्तलाफ किया। इख्तलाफ की वजह क्या, उन्हें बात समझ नहीं आई, नहीं, बगियम बैनहुम, आपस में सरकशी की वजह से, सरकशी करते जिद की वजह से। चलो इख्तलाफ तो समझ आता है, इंसान की अक्ल मुख्तलिफ है, इख्तलाफ तो हो जाता है, लेकिन इख्तलाफ का कोई हल भी तो होता है कि नहीं, और अगर हल आ जाए उसका, उसकी मुकम्मल रहनुमाई आ जाए वाज़े तौर पर, और इनकार की कोई मुनासिब और माकूल वजह ना बचे, तो यही कहा जाएगा ना कि ये बंदा मानना ही नहीं चाहता, ये तस्लीम ही नहीं करना चाहते। तो कुछ ऐसा ही इन्होंने किया, इख्तलाफ तो अम्बिया से कर लिया, और जब अल्लाह ने उस इख्तलाफ का हल उतारा, दलाइल दिए, जब ये अम्बिया के सामने बिल्कुल खामोश हो गए दलाइल के मैदान में, तो फिर कहा नहीं, हम तो तुम्हारी बात नहीं मान सकते, क्यों, सरकशी करते। तो
तकबर यही होता है कि इंसान हक को छोड़ दे, ठीक है, क्यों छोड़े, उसको हकीक समझ दे। तो अल्लाह ताला ने रहनुमाई दी, हिदायत दी अहले ईमान को, ये ना उस चीज़ में इख्तलाफ़ी जिसमें उन्होंने इख्तलाफ किया हक के मुतल्लिक, अल्लाह ने अपने हुक्म से अहले ईमान को रहनुमाई दी, हिदायत दी। जो मोमिन होते हैं अल्लाह की तरफ से वो नूर पे होते हैं, अल्लाह उन्हें एक नूर अता करते हैं। तो जो अहले ईमान होते हैं अल्लाह ताला उनको नूर अता करते हैं। फमन शरह अल्लाह सदरहु लिल्इस्लाम, जो लोग जिनका सीना अल्लाह इस्लाम के लिए खोल दे, तो वह अला नूर मिन रब्बी, वो अपने रब की तरफ से नूर पे होते हैं, सीरत पे होते हैं। अल्लाह ताला हिदायत देता है والله يهدي, اللہ تعالیٰ ہدایت دیتا ہے ایمان اسے جسے یشا چاہتے ہیں, اللہ صراط المستقیم, سیدھے راستے کی طرف۔ ام کیا حسب تم نے سمجھ لیا, یہ سمجھ لیا, ان تدخل الجنت, کہ تم جنت میں داخل ہو جاؤ گے, वलम्मा, और हालांकि अभी तक नहीं आई तुम्हारे पास, ये अतिकुम तुम्हारे पास आई, लम्मा अभी तक नहीं, ये अति तुम्हारे पास आई, मसलुल्लदीना उन लोगों की तरह की तकालीफ, पलाउ मैं कब्रिकुम जो तुमसे पहले गुजर गए, क्या तुमने ये समझ ली है कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओगे, हालांकि तुम्हें उन लोगों की तरह तो तकालीफ भी आई नहीं जो तुमसे पहले गुजर गए, बसत हम उनको पहुंची, अलबासाओ फकरो फाका वदरा, और बीमारियां मसाइब जिस्मानी कमजोरी, वजुलजिलु और वो खूब हिला दिए गए, यहाँ तक के रसूल भी कहने लगे और वो लोग भी कहने लगे जो उनके साथ ईमान लाए, मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी, सुनो अल्लाह खबरदार, इन्ना नसरल्लाहि करीब, बेशक अल्लाह की मदद नहायत करीब है। अल्लाह फरमाते हैं क्या तुमने ये समझ रखा है कि तुम जन्नत में ऐसे ही चले जाओगे, तुम पर कोई मुसीबत नहीं आएगी, कोई आजमाइश नहीं आएगी, याद रखो तुमसे पहले जो लोग थे, जिसमें आता है ऐसी बुखारी और शुएब इब्न ने, कि जो लोग ला इलाहा इल्लल्लाह कहते थे तो उनको ये जो आरा होते ना, आरी आरे के साथ जो है उनके जिस्म के दो टुकड़े कर दिए जाते थे, उनके जिस्म के दो टुकड़े कर दिए जाते थे, जो भी इस कलमे को कहता था, तो इस कदर सख्तियां हैं, इस कदर मसायब आए। तो फरमाया कि तुमने ये समझ रखा है कि ये दीन, ये इस्लाम, इस पे चलना आसान है, याद रखिए तौहीद सुन्नत की दावत पे खड़ा होना, ईमान पे खड़ा होना, नेकी पे खड़ा होना, पाकदामनी पे खड़ा होना, हिजाब पे खड़ा होना, दीन के शायर के ऊपर खड़ा होना, ये बहुत बड़ा इम्तिहान का काम है, बहुत बड़ा इम्तिहान। इंसान के लोग दुश्मन बन जाते हैं, जान के दुश्मन बन जाते हैं, लेकिन जो अल्लाह के बंदे होते हैं वो ये पर गुजरते हैं, क्योंकि उनकी अल्लाह के साथ जो वाबस्तगी होती है उसमें कोई तीसरी चीज ही नहीं होती। ला यखाफूना फिल्लाहि लौमा लाइम, वो अल्लाह के बारे में किसी मलामत करने वाली की मलामत से नहीं देखती,
बल्कि वो अल्लाह की मोहब्बत में बड़े सख्त होते हैं। वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह। तो बहरहाल तौहीद पर, सुन्नत पर, ईमान पर, हिजाब पर, नमाज पर, नेकी पर, पर्दे पर, मेशकी पर मसाइब आते हैं, माशरे की तरफ से आते हैं, फैमिली की तरफ से आते हैं, घर वालों की तरफ से आते हैं, अपनों की तरफ से आते हैं, प्राय सब इंसान के मुखालिफ हो जाते हैं। लेकिन अगर इंसान डट जाए तो अल्लाह फिर उनके लिए रास्ते हमवार कर देते हैं, मदद भेज देते हैं, अल्लाह की मदद आ जाती है। कुरान में कैसे है ना सूरह सजदा के अंदर, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، उसके बाद وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، नेकी और बुराई बराबर नहीं हो सकती। ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، बुराई को अच्छे तरीके से आप दूर कीजिए। जब आप दूर करेंगे فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، जो लोग नेकी की वजह से आपकी जान के दुश्मन बने होंगे वो आपके हुस्न सुलूक से क्या हो जाएंगे؟ فَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيدٌ، आपके दिली दोस्त बन जाएंगे، आपके मुआविन और मददगार बन जाएंगे। तो इसलिए कभी भी हक के ऊपर कायम रहकर शान नहीं आना, अल्लाह से इस्तिकामत का सवाल करना है और अल्लाह के लिए जो मसाइब है तुम्हें अपने अल्लाह की रजा के लिए बर्दाश्त करना है। वो आपके लिए आपकी आखरत है, वो आपका बहुत बड़ा बेनिफिट है। जिस अलू रखा है ये पूछते हैं आपसे मादा युद्ध ये क्या खर्च करें, उनसे कह दें जो भी तुम खर्च करो किसी किस्म की कोई बधाई, तो वो वालदेन के लिए कर सकते हो, करीबी रिश्तेदारों के लिए कर सकते हो, यतामा के लिए, मसाकीन के लिए और मुसाफों के लिए। इस आयत करीमा में फर्जी सदका बयान नहीं हुआ बल्कि नकली सदके की बात हो गई कि आप वालदेन पे खर्च करें, करीबी रिश्तेदारों पे करें, दोहरा जरियात के लिए, यतामा पे कीजिए, मसाकीन पे करिए। रसूलुल्लाह ने फरमाया मसाकीन और बेवा का क्या रखने वाला वो कल मुजाहिद फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में जहाद करने वाला, उनके कुतिबा अलैकुम अल-क़तालु, तुम पर जिहाद करना फर्ज कर दिया गया है। वह हुवा कुरहुन लकुम, हालांकि वो तुम्हें नापसंद है। तो आशा और हो सकता है अंतकरहु शैयन, कि तुम नापसंद समझो किसी चीज़ को। वह हुवा खैरुन लकुम, हालांकि वो तुम्हारे लिए बेहतर है। वह आशा और ये भी मुमकिन है, ये भी हो सकता है अंतुहिब्बु शैयन, कि तुम किसी चीज़ को पसंद करो। वह हुवा शर्रुन लकुम, और वह तुम्हारे लिए बुरी हो। वल्लाहु यालम, अल्लाह ताला खूब जानते हैं और तुम बिल्कुल भी नहीं जानते। तुम पर किताल करना, जिहाद करना फर्ज कर दिया गया। हो सकता है जो चीज़ तुम्हें नापसंदीदा हो वो तुम्हारे लिए अच्छी हो, यानी तुम जिहाद को नापसंद करो और अल्लाह ताला तुम्हें उसमें शिद्दत पर माली गनीमत दे दे, तुम्हें अजर सवाब से नवाज दे। अगर तुम शहीद हो जाओ तो अल्लाह तुम्हें जन्नत दे दे, तो ये तुम्हारे लिए बेहतरी है। और किताल से पीछे रहना तुम्हें पसंद हो लेकिन बाद में तुम मगलूब हो जाओ, तुम पे काफिर गलबा पा लें, तुम्हें जिल्लत से दो चार कर लें, तो ये तो तुम्हारे लिए बाजार जो चीज़ अच्छी है, जाहिर है जान को बचाना वो तुम्हारे लिए बुरी बन जाए। तो अल्लाह ताला जानते हैं और तुम नहीं जानते। तर्जुमा वाज़े जी उस्ताद, मैं तर्जुमा हुआ फिर कर देता हूँ, आप सुन लीजिए। कान अन्नास उम्मत वाहिदा, लोग एक उम्मत थे, यानी तौहीद पर शुरू। फबअथल्लाहु नबियीन, फिर अल्लाह ने नबियों को भेजा, मुबशिरीना इस हाल में के वो डराने वाले, खुशखबरियाँ देने वाले, वो मुनज़िरीन और डराने वाले। वानज़रा, और अल्लाह ताला ने उतारा उनके साथ एक किताब को हक के साथ, ताकि वो फैसला कर सकें बैन अन्नासी, लोगों के दरमियान,
उस चीज में जिसमें उन्होंने इख्तलाफ किया। वख्तलाफी और नई इख्तलाफ के इसमें, मगर उन लोगों ने जो किताब दिए गए वाज़े दलाइल आने के बाद, बगियन बैनहुम आपस में सरकशी करते हैं। अल्लाह ने हिदायत दी उन लोगों को जो ईमान लाए उस चीज में जिसमें इन्होंने इख्तलाफ किया, हक के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हक के मुतल्लिक उन्हें रहनुमाई दी, हिदायत दी, उन्होंने कबूल कर लिया उसके हुक्म से, और अल्लाह ताला जिसको चाहे तौफीक दे दे सीधे रास्ते। हम क्या हसीबतन तुमने ये समझ लिया अन ये के तब कुलू तुम दाखिल हो जाओगे अलजन्नता जन्नत में, वलम्मा और हालांकि और अभी तक नहीं, ये अति आई तुम्हारे पास, मसरुल्लजीना उन लोगों की तरह के मसाइब पलो जो तुमसे पहले गुजर चुके, मैंने कबली को तुमसे पहले मस्से तो उनको पहुंची, अल्पसाऊ फकरो फाका वर्राऊ और बीमारियां तकालीफ मसाइब वजुल जिलू और वो खूब हिला दिए गए, यहाँ तक के रसूल और उनके ऊपर ईमान लाने वाले वो भी कहने लगे अल्लाह की मदद कब आएगी, बता कब आना कब, नसरुल्लाह अल्लाह की, खबरदार सुनो बेशक अल्लाह की मदद बड़ी ही करीब है। इस अलूना का वो आपसे पूछते हैं कहाँ खर्च करें, उनसे कह दीजिए क्या खर्च करें, वादा कमाना क्या, उनसे कह दीजिए जो भी तुम खर्च करो मिन खैरिन किसी किस्म की कोई भलाई, तो वालदैन के ऊपर खर्च करो, करीब रिश्तेदारों पे करो, यतामा पे करो, मसाकिन पे करो और मुसाफिरों पे करो, जो भी तुम भलाई का काम करोगे अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको खूब जानने वाली है। कुतिबा लिख दिया गया, फर्ज कर दिया गया तुम पर किताल जिहाद करना, हालांकि वो तुम्हें नापसंद है, जाहिर उसमें जान जाती और हो सकता है अंत तक रहो शेयर तुम किसी चीज़ को नापसंद करो और हकीकत में वो तुम्हारे लिए बेहतर हो, और ये भी हो सकता है कि तुम इस चीज़ को पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो, अल्लाह ताला जानते हैं और तुम नहीं जानते। इसलिए इंसान को चाहिए कि वो हर वो चीज़ जो उससे छूट जाए उस पर नाराज ना हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत का शिकवा ना करे, ठीक है, क्योंकि हो सकता है अल्लाह ताला, यकीनन अल्लाह की कोई हिकमत है, अल्लाह ताला हकीम भी है लतीफ़ भी है, अल्लाह ताला इंसान को उससे कोई बेहतर चीज़ देना चाहते हैं, तो बहरहाल इंसान को हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ साबिर शाकिर रहना चाहिए। ये वाज़े जी ठीक है, फिर इसको आपने दोहरा लेना अच्छी तरह, ठीक है जी सर, ठीक है, अल्लाह ताला आपकी इंसानियत के बाद इसको अच्छी तरह दोहरा लें आपस में ग्रुप में, आपस में इसको मुज़ाकरा किया करें, मुराजा किया करें। सुभानकल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक।